गले में खराश या खांसी होने के लिए हम एक रेमेडी बनाते हैं जिससे वो खांसी और जो गले की खराश होती है या कफ भी अगर होता है तो वो ठीक हो जाता है। उसके लिए ये छोटा टुकड़ा अदरक चाहिए और शहद चाहिए। इसको पहले अदरक को हम छील लेंगे और छील करके इसको धो करके और फिर इसको कूटेंगे। को हमने छील लिया है, धो लिया है। अब इसको हम अच्छी तरह से बारीक बारीक कूट ले रहे हैं। बहुत महीन कूटेंगे तब इसका रस अच्छी तरीके से निकलेगा। इसको जब रस निकल जाएगा उसमें हम शहद को मिलाएंगे इसमें रस में, और जिसको भी खांसी या गले में खराश है या कफ है उसको पिला देने से ये ठीक हो जाता है। इसको आप 3 बार भी पिला सकते हैं, सुबह, दोपहर और शाम को। चलिए इसको ऐसे अब हम निकाल लेंगे अच्छी तरीके से। देखिए ये खूब बारीक हमने इसको कूटा है। अगर इसको कद्दूकस करेंगे तो ये अच्छी तरीके से इसका रस नहीं निकल पाएगा, इसलिए इसको बहुत बारीक कूटना ही कूटना है। कूट करके और इसका रस जो है ऐसे हाथ से ऐसे अच्छी तरीके से हाथ में लिया और ले करके इसको अच्छे से ऐसे निचोड़ लेंगे। देखिए अच्छी तरीके से, खूब अच्छी तरीके से ये निचोड़ गया। अब इसमें हम शहद मिला देंगे। थोड़ा सा तीखा लगता है इसलिए शहद मिला देंगे। शहद गर्म भी होती है और अदरक भी गर्म होती है। ये मिला करके, और जिसको भी खांसी या गले में खराश है या कफ है तो ये जो है बहुत फायदा कर जाता है। इसको ऐसे मिला लिया अच्छी तरह से। इसको मिला करके और जिसको भी खांसी या वो है उसको पिला दिया।